अस्सलामुअलैकुम। देखिए, हर बार की तरह इस बार भी मैं कुछ हेल्थ के रिलेटेड आपसे बात करूंगी। जैसा कि हम सब जानते हैं कि ये सर्दी का महीना है, बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है दिसंबर में। तो सर्दी के महीने में कोल्ड, कफ, फीवर, इन्फेक्शन, इन सब की शिकायत तो होती ही है। तो आज मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी कुछ घरेलू नुस्खे जो हर घर में इजीली अवेलेबल भी हों, और उसके साथ साथ ये है कि जो फ़ायदेमंद भी साबित हों हम सब के लिए। सर्दी, इन्फेक्शन, कोल्ड, कफ, फीवर, जिसको हम अपनी ज़बान में जुकाम कहते हैं। ज़ुकाम की वजह से कई बार ऐसा होता है, देखने को मिलता है कि सांस लेने में तकलीफ़ होती है, नाक बंद हो जाते हैं, गले में खराश होती है, सर दर्द होता है। तो इन सब चीज़ों को की वजह से हमारी जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी है उसमें भी परेशानियां मिलती आती हैं। तो आज मैं इस वीडियो में आपसे शेयर करूंगी कि घरेलू नुस्खे जो हैं वो किस तरीके से यूज़ किए जाते हैं और उनके फ़ायदे क्या हैं। वो कौन कौन से नुस्खे हैं जो हमें आज ठंड के मौसम में, सर्दी के मौसम में आरामदा साबित हो सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगी कि मेरे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज की वीडियो की तरफ हम चलते हैं। जैसे कि देखने को मिल रहा है कि आजकल सर्दी है, इसमें इन्फेक्शन है, कोल्ड है, कफ, फीवर। तो सबसे पहले हमें चाहिए कि हमारी बॉडी में इम्यूनिटी, हम अपनी बॉडी में इम्यूनिटी को बढ़ाएं। कम से कम 70% हमारी बॉडी में इम्यूनिटी का होना बहुत लाजमी है। तो चलते हैं हम आज के कुछ अहम नुस्खों की तरफ। जो नुस्खे हैं, घरेलू इलाज हैं, उनकी तरफ कुछ ऐसे टिप्स हैं। सबसे पहले हमें चाहिए कि अगर इस मौसम में हम सर्दी ज़ुकाम फील हो रहा है, या नाक बंद है, या कोल्ड कफ है, सर दर्द है, तो हल्दी वाला दूध बहुत ज़रूरी है। नंबर 2, उसके बाद ये है कि जो तुलसी की पत्तियां हैं, तुलसी की चाय बनाकर ले सकते हैं, या तुलसी की पत्तियां दिन में हम कभी भी चबा सकते हैं। सरसों का तेल गुनगुना करके, गरम करके, उसको हम उसकी मसाज कर सकते हैं, पाँव पे भी और छाती पे, यानी कि सीने पर। उसके बाद ये है कि ठंडा पानी कभी नहीं पीना, गुनगुना पानी पिएं। गुनगुने पानी पीने के गरारे, जो गुनगुना पानी है उसका हम गरारे करें तो उससे ये है कि गले की खराश और इन सब चीज़ों से हमें छुटकारा मिल सकता है। गले में प्रॉब्लम है, गले में ज़ुकाम है, या इस तरीके की कुछ जो शिकायत देखने को मिलती हैं, तो उससे हमें आराम मिल सकता है। ठंडा पानी जो है वो टोटली अवॉइड करें, ठंडा पानी बिल्कुल भी ना पिएं। तो एक दिन में कम से कम 3 लीटर पानी का यूज़ करें, 3 लीटर पानी पिए। जी हाँ, लेकिन वो भी गुनगुना पानी, नीम गर्म पानी। उसके बाद ये है कि उसमें ये जो जिंजर यानी कि अदरक, अदरक और हनी जो है उसका काढ़ा भी ले सकते हैं, चाय बना के पी सकते हैं, या उसको कूट के अदरक को और पानी में डाल के, और हनी साथ में 1 चम्मच, 1 छोटा टीस्पून मिला के, तो इसको छान के ये भी पी सकते हैं। ये भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि जिंजर जो है, अदरक जो है, वो बॉडी में गर्मी बढ़ाता है। तो जो ये नुस्खे हैं, ये नुस्खे बहुत ज़्यादा कारआमद हैं और फ़ायदेमंद साबित हो रहे हैं। उसके बाद हम देख रहे हैं कि जो कर्ड है, कर्ड की वजह से हमारी बॉडी में इम्यूनिटी बढ़ सकती है। आप ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं सर्दी के मौसम में। चमनप्राश, चमनप्राश भी ले सकते हैं, इसके भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो जो ये मैंने आपको कुछ घरेलू नुस्खे बताए हैं, ये नुस्खे आप इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपको खांसी, ज़ुकाम, कोल्ड, कफ, फीवर या जो इन्फेक्शन है, इन सब चीज़ों से छुटकारा मिलेगा। लेकिन इसके साथ साथ हमें चाहिए कि हम जब सुबह बेड टाइम, मतलब मॉर्निंग टाइम जागते हैं, तो हमें कुछ चीज़ों से परहेज़ करनी चाहिए। जैसे कि हम बेड टाइम से ये एकदम से उठ के हमें बाहर हवा में नहीं जाना है, और कैप रखनी है सर पर। 5 मिनट कम से कम हम, या 10 मिनट बैठें बेड पे, और उसके बाद ही हमें बेड छोड़ के जाना है, बिस्तर छोड़ के जाना है। और
कपड़े गर्म पहने, कपड़े गर्म का यूज़ करें। देखिए हम कपड़े गर्म, हम अक्सर देखते हैं कि 8-10 कपड़े पहने होते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, हमें लिमिट के कपड़े पहनने हैं, 3-4 कपड़े पहने, और जिससे हमें लिमिट के मतलब गर्मी, ज़्यादा गर्मी भी ना लगे, ताकि हमें ऐसा ना हो कि हम चेंज करें या ठंडी जगह में जाने का मन करे। जब भी कपड़े चेंज करें 5 मिनट या 10 मिनट बैठें, रेस्ट करें, उसके बाद ही कपड़े चेंज करें। और बहुत ठंडी जगह में जाके या खुले में कभी भी कपड़े चेंज ना करें, कपड़े लिमिट के ही पहने। तो उसके बाद ये है कि जो हम अपनी डाइट का भी ध्यान रखना है साथ में, ताकि हमारी डाइट अच्छी रहेगी तो उसके साथ हमें ये है कि हमारी बॉडी का सिस्टम अच्छा रहेगा, हमारी इम्यूनिटी बैलेंस में रहेगी, हमारी इम्यूनिटी बढ़ती रहेगी बॉडी में। तो इन सब चीज़ों का सर्दियों में ध्यान रखें। आजकल बहुत ही ठंड पड़ रही है, दिसंबर का महीना है, तो मुझे भी लगा कि मैं अपने सुनने वालों को, अपनी फैमिली के साथ कुछ घरेलू नुस्खे जो हैं, जो घरेलू इलाज हैं, वो शेयर करूं। अगर 2 हफ्ते से ज़्यादा किसी को खांसी रहती है तो डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। ये सब नुस्खे आजमाने के बाद भी अगर आपको खांसी रहती है, जी हाँ, 2 हफ्ते से ज़्यादा अगर आपको 2 हफ्ते तक खांसी रहती है तो आप किसी भी डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं और अपना एक अच्छे से अच्छा ट्रीटमेंट करवा सकते हैं जो हर हॉस्पिटल में अवेलेबल है। तो आज की मेरी वीडियो का मकसद यही था कि ठंड, सर्दी और इन्फेक्शन, कोल्ड, कफ, फीवर से आप बचते रहें। तो आज की मेरी वीडियो यहीं ख़त्म होती है। अगली वीडियो तक मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। तो उससे पहले, जाने से पहले मैं आपसे ये कहूँगी कि कमेंट बॉक्स में आप लिख के मुझे बता सकते हैं कि नेक्स्ट वीडियो में कौन सी बनाऊँ। तो इंशाल्लाह मैं आपकी फरमाइश पे वही वीडियो बनाऊँगी। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं अगली वीडियो में।